हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। तो गाइस आज मैंने एक नया कीबोर्ड मंगवाया है। ये है ओला की तरफ से आने वाला ओला F3287। सो गाइस ये रियली में बहुत अच्छा कीबोर्ड है। और गाइस ये 8 तरीके की RGB इफेक्ट्स के साथ आता है। बट इसके अंदर बस एक कमी लगी गाइस मुझे, क्योंकि गाइस ये बस ओनली ब्लू कलर की लाइट में ही आता है। वैसे आप लोग इसकी साउंड सुनो जरा।